बोट कंपटीशन किया जाए, जिसकी सबसे मजेदार बात यह होगी कि बोट जो है वो खुद को बनानी है और खुद को चलानी है, और फिर करेंगे रेस और देखते हैं कौन जीतता है। तीनों बोट्स फाइनली तैयार हैं और तैरने के लिए भी तैयार हैं। अरे वो उसको लेके जा रही है बोट। मार मार भाई, फाइनली हम लोग भी पहुंच चुके हैं और जीत चुके हैं। फर्स्ट पोजीशन किसी ने नहीं देखा।